जब भी कोई फाइटर जेट क्रैश होने वाला होता है तो ऐसे सिचुएशन में पायलट की जान बचाने के लिए उसमें सीट इजेक्शन फीचर दिया होता है, जिससे पायलट इस फीचर का यूज करके अपनी सीट के साथ ही फाइटर जेट से बाहर निकल जाता है और उसकी जान बच जाती है। लेकिन कुछ समय पहले तक मिलिट्री के हेलीकॉप्टर्स में ये सीट इजेक्शन सिस्टम नहीं होता था, जिससे मुसीबत के वक्त ये फीचर यूज करके बच पाए। लेकिन अब मिलिट्री में भी ऐसे हेलीकॉप्टर्स आने लगे हैं जिनमें फाइटर जेट की तरह सीट इजेक्शन सिस्टम होता है। एकदम सटीक जानकारी देंगे, इसीलिए वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब कर लीजिए। जब कभी हेलीकॉप्टर क्रैश होने वाला होता है तो पायलट एक बटन दबाता है, जिससे हेलीकॉप्टर के पंख अलग हो जाते हैं और फिर सीट इजेक्शन बटन को प्रेस करके हेलीकॉप्टर से बाहर निकल जाते हैं, जिससे पायलट की जान बच जाती है।